हेलो गाइस, आज का जो मेरा प्रोडक्ट है वो है बेनेड्रिल कॉफ सिरप। ये है कॉफ सिरप फॉर कफ कोल्ड एंड सोर थ्रोट। मतलब आपके गले में इचिंग हो रही है तो ये उसके लिए है। ये है 50 ml और प्राइस है इसका 86 रुपीज़। बट मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया तो मुझे 73 का मिला है ये जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं। ये है इसकी डोसेज। ये ब्राउन कलर में आपको सिरप मिलता है। अब सिरप की बात करते हैं तो मैं हमेशा ही, मुझे सालों हो गई हैं मुझे बेनेड्रिल यूज़ करते हुए। मुझे कभी भी गले में इचिंग वगैरह होती है तो मैं उसके लिए हमेशा बेनेड्रिल ही मैंने यूज़ किया है। एंड मुझे एक दो बार में ही काफ़ी रिलीफ महसूस होता है। तो कफ़ के लिए भी काफ़ी अच्छा है, आपके गले में इचिंग है उसके लिए अच्छा है। और मुझे नहीं लगता इसको पीने के बाद मुझे कभी नींद जैसी आई है। तो मुझे तो बेनेड्रिल काफ़ी अच्छा लगता है। अगर आप कोई कफ सिरप सर्च कर रहे हैं तो आप बेनेड्रिल ट्राई कीजिए। मुझे यकीन है आपको ज़रूर ही आराम मिलेगा। एंड इसका टेस्ट भी ऐसे कोई कड़वा नहीं है, मतलब टेस्ट इसका अच्छा है। तो इसको कोई भी पी सकता है एंड ये काफ़ी इफ़ेक्टिव है। तो अगर आप कोई कफ सिरप सर्च कर रहे हैं तो आप बेनेड्रिल कफ सिरप ट्राई कीजिए। ये रेड वाला है। ओके गाइस, तो ये था मेरा रिव्यू बेनेड्रिल के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय एंड टेक केयर।